मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ के दिए हुए बेल आइकन को दबाएं कि इस तरह की प्यारी सी वीडियो आप तक बआसानी पहुंचे। वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जनाब भाई दो बकरियां माशाल्लाह गब्बन लिया दिन खूबसूरत और नायाब तोहफे ही ने ते माशाल्लाह पहले नंबर ते आ गई प्योर नागरा बीतल माशाल्लाह बकरी है। दूसरे सूबे दे विच और माशाल्लाह बिल्कुल बरीक पशम दे विच और फेस ब्यूटी भी चेक कर सकते हैं, बिल्कुल तोते वाली कार और जनाब चंगी झालर दे विच कन्ना दे लापर भी चेक कर सकते हैं, चंगे लंबे कान ते पैर बराबर ने क्योंकि तुहानूं वीडियो बना के चेक करवानी होंदी है। ते 4 महीना की गरंटी शुदा गब्बन माशाल्लाह बकरी ने और चंगे हाइट कद दे विच बंदे नूं नाल खड़ा करने मकसद भी होंदा कि तुहानूं हाइट कद दा भी पता लगे। ते वाइट अख दे विच ने माशाल्लाह अख वेखो जिवें नगीना होंदा है और बिल्कुल बरीक पशम दे विच ने ते मूँह जनाब बिल्कुल जवान है जनाब, 4 दंद 6 दंद हो रही है और दूसरे सूबे दे विच ते हवाना चड्डा ही माशाल्लाह चेक कर सकते हैं, अच्छा खासा माशाल्लाह हवाना चड्डा ही सू ते पहले सूबे च 1.5 लीटर दूध वाली माशाल्लाह बकरी बनी है और इंशाल्लाह हुण दुध की सलाहियत वधाई सी इंशाल्लाह। ते लो बिरा हाइट कद भी चेक कर सकते हैं, चंगे हाइट कद दे विच और माशाल्लाह वेल ही चेक कर सकते हैं, चंगी लंबी वेल और बिल्कुल बराबर दा थल्ला। ते रेट की गल की जाए रेट कर जनाब इहदा 70,000 कर लिए 60,000 कर लिए फायदा नहीं, इंशाल्लाह बिल्कुल जायज़ और मकूल राइट हो सी जेड़ा बिरा पहले कॉल कर सी इंशाल्लाह दी कॉल दी कदर हो सी। ते लो बिरा टोर फेर के भी खा रहे हैं कि कोई लंगड़ी लूली नहीं है, माशाल्लाह सेहतमंद चीज़ ने और माशाल्लाह हुसन वाली चीज़ ने। ते शौक रखना तो बिरा ये शौक रखो, टैडियां दोगले लवण दे चीज़ों का फायदा नहीं होता और डबल हड्डी दे विच किते भी तुहानूं बिरा हड्डी नज़र नहीं आ रही, गोश्त दी भरी हुई माशाल्लाह पाठी ने ते खूबसूरत और नायाब तोहफा ही ने। ते इस तो बाद तुहानूं दूसरे नंबर ते चेक करवाई ने अल्लाह जनाब हुसन और खूबसूरती दी माशाल्लाह इंतहा हो गई ने। बड़े दोस्त फरमाइश करते हैं कि फौजी भाई ब्लैक बीतल अमृतसरी लियाओ और जनाब मोनी पाठ लियाओ। तो जनाब दोस्तों की फरमाइश तो माशाल्लाह मोनी पाठ लियांदी है, सूवण चो जनाब बड़ी मुश्किल 10 दिन लेंदी है। तो इंशाल्लाह अल्लाह का फजल और करम नाल पहले सूए च 2 बच्चे देसी तो चंगे हाइट कद दे विच छोटे मोटे हाइट कद दे बिरा बिल्कुल ना समझाए। तो रेट ही बिल्कुल जायज़ और मकूल हो सी इंशाल्लाह। स्क्रीन तो दिते हुए नंबर तो इंशाल्लाह तुसीं कॉल करनी है, इंशाल्लाह तुहाडी कॉल की रिस्पैक्ट हो सी इज्जत हो सी और बिल्कुल मुनासिब राइट हो सी। तो रेट इहदा हुण करन दो जनाब इहदा 40 45 50 कर ले बिरा फायदा नहीं ने, तुहाडी सोच तो भी कम राइट। तो लो जनाब पहले सूए च कितना प्यारा हवाना चड्डा बना रही है, तुसीं खुद भी चेक कर सकते हैं। तो लो बिरा टोर फिर के विखा रहे हैं कि माशाल्लाह सेहतमंद और एक्टिव है। तो जिस बिरा नूं चाहिए जनाब स्क्रीन पर नंबर चलता पिन इससे रब्ता करें, इंशाल्लाह प्यार मुहब्बत वाला रेट लग जासी। ओके जनाब अस्सलाम।